आप उसका प्रमाण दीजिएगा। आप प्रमाण देंगे तो फिर उसके ऊपर विचार करेंगे हम। नहीं, आपने बात करनी है तो करिए, नहीं तो पढ़ा जाए। मेरे पास बहुत अच्छा तरीका 12-20 तक का। चलिए चलो प्लीज प्लीज चलिए कमाल भाई, चलो प्लीज चलिए चलिए, हो गया हो गया चलिए। हैं गंभीर विषय चर्चा कराएंगे ना? नहीं, अगर गंभीर विषय है तो आप चर्चा चाहते हैं, आप नियम 56 के अंतर्गत अपनी बात कहिएगा ना जब आएगा तो।